हेलो गाइस, हमारा पहला ड्रोन भारी होने की वजह से उड़ नहीं पा रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना एक नया ड्रोन बनाया जाए। और गाइस फाइनली मैंने नया ड्रोन बना लिया और चलिए गाइस हम इस नए ड्रोन को टेस्ट करते हैं। तो गाइस मैंने इसे बैटरी से कनेक्ट कर लिया है। अब मैं इसे रिमोट से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस हमारा ड्रोन फाइनली उड़ने लगा है। तो गाइस हमारे इस ड्रोन को बनाने का फुल वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगा। तो गाइस हमारे इस उड़ते हुए ड्रोन के लिए एक लाइक तो बनता है। और गाइस अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।